एक चूहे को पकड़ने के चक्कर में ये बिल्ली अपने आप को इस बिल्डिंग के 18वें फ्लोर पे फंसा लेती है और बिल्ली की पोजीशन ऐसी थी कि कभी भी दुर्घटना हो सकती थी। और जब ऑफिस के काम करने वाले लोगों ने इसे देखा, उन्होंने तुरंत ही एक एक्सपर्ट रेस्क्यू टीम बुला ली। रेस्क्यू टीम नोटिस करती है कि बिल्ली के पास ही उसके नाखूनों के बहुत गहरे निशान थे, यानी कि बिल्ली ने बहुत स्ट्रगल किया था और वो ऑलमोस्ट गिर ही चुकी थी। इसलिए रेस्क्यू टीम सबसे पहले सबको शांत रहने को कहती है और बिल्ली की डबल प्रोटेक्शन के लिए एक सेफ्टी नेट उसके नीचे लगाती है, ताकि अगर बिल्ली पैनिक होकर गिर जाए तो वो सेफली नेट में ही गिरे। जिसके बाद रेस्क्यू टीम एक मजबूत रोप को बड़ी सावधानी से बिल्ली के चारों ओर फंसाने की कोशिश करती है। और जब रेस्क्यू टीम को लगता है कि रोप की पकड़ मजबूत है, तब वो एक पावरफुल झटके से बिल्ली को ऊपर खींचती है। लोगों को डर था कि रोप टूट ना जाए, लेकिन सौभाग्य से रोप टूटी नहीं और फिर रेस्क्यू टीम सेफली बिल्ली को पकड़कर उसकी देखभाल के लिए उसे रेस्क्यू सेंटर ले जाते हैं।